Okay, so let's start. In previous lecture, we discussed CRUD operations like creating a form in PHP and then adding details to the database. We also learned how can we edit the page. You can see this form. We also talked about deleting a record from the database, right? So we discussed all the things which are most important, like inserting, editing, deleting, and fetching the records, right? In the beginning of this course, we also discussed about front end like HTML, CSS and JavaScript a bit. But now we are going to move back to these things again because that was not sufficient. And we have discussed backend a bit. We'll come back to this again later, right? Because there are things like cookies and sessions to be discussed so that we can create a login page. We can do login, logout, all those things. Clear? But I think this much is sufficient as of now. Now we'll start with the JavaScript. For the JavaScript, we don't need JAM server because that can be performed on the client side or on your browser only. For that, what I am going to do, I will create a new folder. Let me see how many folders are there. One is PHP and other are HTML files. I am creating a folder with name JavaScript. Wait a second. Hello. 14 with this, sir. And now inside this folder of JavaScript, we don't have any files till now, but we'll start with one. And all the files where you are including JavaScript, either it could be .js file if it is an external JS, and it could be an HTML file where you are going to include JavaScript, right? So let's begin with a simple file, or maybe some other name, some.html. Now we have a file here. I will just look at JavaScript folder now. Here you can see this is some.html. I will close all the files. I can copy some code from other files, or I can directly write like this. So first we have to provide a title here. I'm writing JavaScript only. Okay, I need to change some permissions.
So now I will be able to save this file. Write body tag. So there are multiple ways you can include JavaScript. One is inline, just like CSS. Another one is internal, and third is external, right? In case of inline JavaScript, you have to provide JavaScript on the same tag whichever you are writing. Suppose you are writing a paragraph and you want to do something with that paragraph, you have to include JavaScript in that, right? Let's try. So we have a paragraph. So when you want to provide CSS, you write something like this style, or maybe you want to provide color. Okay, लगता है आपके साथ किसी की कोई ऐसा मत करो यार आप लोग. एक दूसरे को क्यों रिमूव करते रहते हैं आप लोग. ठीक है भाई, फिर ज्वाइन कर लीजिए. ठीक है, कलर मैं चेंज करता हूँ इसका, मे बी ब्लू कलर. तो डिटेल्स वाला पेज अब हटा देते हैं यहाँ से. नाउ दिस इज सम डॉट एचटीएमएल, वेलकम टू द कोर्स ऑफ वेब, राइट? तो दिस इज सीएसएस ऑन दैट पेज. सिमिलरली यू कैन अप्लाई जावास्क्रिप्ट टू दिस एलिमेंट. ठीक है, आप यहाँ पे स्क्रिप्ट भी डाल सकते हैं किसी तरीके से, जैसे आपने स्टाइल डाली है. ठीक है, लेकिन जनरली हम क्या करते हैं, जैसे ये हमारे कोई बटन्स हैं या हमारे कोई पैराग्राफ्स हैं, हम जनरली उस पर जावास्क्रिप्ट कम ही डालते हैं. रीजन वही है जैसे सीएसएस में था. रीजन क्या है सीएसएस का, रीजन क्या था? क्योंकि अगर आप हर टैग पे सीएसएस डालना स्टार्ट कर देंगे तो क्या प्रॉब्लम हो जाएगी, कौन बताएगा? बता सकता है कोई? जैसे मैंने ये कलर डाला ब्लू, ठीक है, मैं एक दूसरा पैराग्राफ मान लीजिए पहले इंक्लूड करके देखता हूँ, क्योंकि सीएसएस और जावास्क्रिप्ट जब इनलाइन की बात हो रही है तो सिमिलर काम कर रहे हैं यहाँ पे. ठीक है, इस ब्लू की जगह कुछ और कर देते हैं, मे बी कोई और कलर. तो ये कलर कोड भी आप दे सकते हैं, ये आरजीबी का कॉम्बिनेशन है. ठीक है, या तो आप कलर दूसरे तरीके से भी दे सकते हैं. दूसरा तरीका कौन सा है? जावास्क्रिप्ट की बात करते हैं अभी. अगर मान लीजिए मैं इसको यहां से रिमूव करता हूं, कलर एस और ए बी यही लिख देते हैं, ए बी, बट ये कलर मुझे ज्यादा सही नहीं लग रहा है, पता भी नहीं चलेगा इसका, तो कुछ और लिखते हैं, मे बी 1 2 3 4 5 6. एक कलर थोड़ा दिख रहा है. ठीक है, आईडी में ये फायदा कि आपको दिख भी जाता है साथ में कौन सा कलर है. तो ये तीन तरीके हैं, एक तो कलर का नाम. तो कलर के नाम बहुत ज्यादा नहीं है. ठीक है, आपको कुछ स्पेसिफिक नाम पता है, जैसे ब्लू, रेड, ब्लैक, या आपने मान लीजिए 10-15 नाम और भी याद है आपको, तो वो एक लिमिटेड कलर आपको दे सकता है, फर्स्ट तरीका जो है. सेकेंड वाला आरजीबी, उसके बाद आप वैल्यूज पास कर सकते हैं, 255, 0 से लेके 255 तक कोई भी वैल्यू, या कलर कोड में आप हेक्साडेसिमल जो ये वैल्यूज हैं वो पास कर सकते हैं.
राइट। तो अगर आप इसको एक बार रिफ्रेश करें तो यू कैन सी दीज आर थ्री कलर्स। ठीक है, तो अब एक काम करते हैं, ऐसे ही हमें काम जावास्क्रिप्ट के साथ करना है। तो एक तरीका जो हम अभी डिस्कस कर रहे हैं कि डायरेक्टली इसके अंदर पास कर सकते हैं। दूसरा, पहले दूसरा वाला ट्राई कर लेते हैं। जैसे आपने स्टाइल टैग के साथ किया था, अगर मान लीजिए मुझे स्टाइल टैग यहाँ पे देना होता तो कुछ ऐसा देता, तो ऐसी आप स्क्रिप्ट टैग भी दे सकते हैं, राइट। तो स्टाइल कलर जो ब्लू किया है हमने, और ये दूसरा कलर किया है और तीसरा कलर किया है, तो एक काम कर लेते हैं, पहले तो इसको चेंज करते हैं क्योंकि ब्लैक जैसा ही हो गया। ठीक है, तो आपके पास बहुत सारे तरीके थे। एक तो आप आईडी दे सकते थे, आपको याद है, और आप क्लास भी दे सकते थे। अगर मुझे क्लास देनी है तो मान लीजिए मैंने एक पैराग्राफ P1 बनाया, ऐसी मैं पैराग्राफ 2, ऐसी पैराग्राफ 3, तीन क्लासेस बना सकता हूँ। तो उन तीन क्लासेस को मुझे स्टाइल में कैसे देना होता है P1, ये सबको पता है ना, ये चीज जो मैं हम पढ़ रहे हैं अभी। डाउट है किसी को इसमें भी, ये पता है? ठीक है, तो P1, P2, P3 तीन क्लास बनाई हमने। तो हमें क्या करना है, इसके अंदर कुछ जैसे कलर्स देने हैं। तो पहले वाले को वैसे ही बना देते हैं जैसे अभी तक था, कलर ब्लू में, कलर ब्लू। सेकेंड वाले को इस तरीके से ही पास कर देंगे जो ये RGB वाला हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, और बाकी फिर नीचे से रिमूव कर देंगे उन सब चीजों को। और थर्ड वाले में कलर कोड ही पास करेंगे जैसा कि यहाँ पे है। ये सारी चीजें इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको पता रहे कि अलग अलग तरीके से कैसे आप ये चीजें पास कर सकते हैं। और अब यहाँ से रिमूव कर दीजिए, ये क्लास खुद से ही अप्लाई हो जाएंगी। सिमिलरली दिस थर्ड वन, तो इस तरीके से आपने स्टाइलिंग कर ली है। एक बार फिर से देख लीजिए, तो कोई चेंज आया नहीं है, ठीक है, सेम ही काम हुआ है तीनों से। दूसरा तरीका क्या है, ये तो दो तरीके हो गए जैसे हमने CSS को अप्लाई किया यहाँ पे। तीसरा तरीका क्या है कि एक नई फाइल बनाओ .css नाम की, और वो इसके अंदर इंपोर्ट करो, एक तरीका वो है। तो तीन तरीके हैं, सिमिलरली जावास्क्रिप्ट के तरीके हैं। जावास्क्रिप्ट में हम क्या करना चाहते हैं, जावास्क्रिप्ट में जैसे आप इन पैराग्राफ्स पे कुछ क्लिक करने के बाद कुछ चेंज करना चाहते हैं, जैसे आपने पैराग्राफ पे क्लिक किया उसके बाद कुछ हो, आप ऐसा चाहते हैं, कोई इवेंट हैंडल करना चाहते हैं। एक्सक्यूज मी सर, एक के अंदर लिखता हूं मैं पहले, ठीक है, इन लाइन में भी करके दिखाएंगे, लेकिन पहले इंटरनल पे देख लीजिए। तो क्लास P1, क्लास P2, क्लास P3 से भी चल सकता है, या आप इनको ID भी दे सकते हैं, राइट। तो स्क्रिप्ट टैग में एक चीज मैंने आपको बताई थी कि डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाई क्लास नेम या आईडी नाम, ये फंक्शंस होते हैं। डॉक्यूमेंट इज होल डॉक्यूमेंट, जो आपका वेब पेज है, दैट इज अ डॉक्यूमेंट, एंड गेट एलिमेंट्स बाई क्लास नेम इज अ फंक्शन ऑन दैट। एंड इफ यू वॉन्ट टू गेट एलिमेंट्स ऑफ अ पर्टिकुलर क्लास, देन यू हैव टू पास नेम ऑफ दैट क्लास। इन आर केस आई वॉन्ट टू पास P1, दिस मीन्स इट्स गोइंग टू सेलेक्ट ऑल द एलिमेंट्स हैविंग क्लास नेम P1। और ये चीज आप यहां से भी ट्राई कर सकते हैं, यू हैव टू गो टू द पेज, वेब पेज, राइट क्लिक ऑन द वेब पेज, इंस्पेक्ट एलिमेंट, एंड देन गो टू कंसोल। हियर यू कैन राइट जावास्क्रिप्ट कोड, रन दैट, एग्जीक्यूट दैट, टेस्ट दैट, एंड देन कम बैक एंड राइट ऑल दोज लाइंस इन दिस कोड, राइट। तो आप क्या कर रहे हैं, आप वेब पेज पे जा रहे हैं, आप सिर्फ वो टेस्टिंग के लिए, डिबगिंग के लिए आप तौर पे आप लिख रहे हैं उसको, ताकि आपको पता चल जाए कोई एरर तो नहीं आ रही एक एक लाइन में, जैसे आप पाइथन में करते हैं। पाइथन में एक लाइन रन कर सकते हैं ना,
ऐसे यहाँ पे भी कर सकते हैं. तो मैं देखता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट्स बाई क्लास नेम से क्या आ रहा है मेरे पास, कहीं गलती तो नहीं, कोई ये देखना है बस. तो हमारा क्लास का नेम क्या है, P1. और देखो कुछ आया है नीचे, ठीक है, एक कलेक्शन आया है. कलेक्शन का मतलब है कि मल्टीपल क्लास हो सकती है ना, मतलब एक क्लास में मल्टीपल एलिमेंट्स हो सकते हैं. तो इट इज गोइंग टू रिटर्न ऑल दोज एलिमेंट्स. इसको मैं मान लीजिए एलिमेंट्स नाम एक बनाया मैंने, एक वेरिएबल है. आपको यहाँ पे ये बताने की जरूरत नहीं कि किस टाइप का वेरिएबल है ये. जैसे आप सी या सी प्लस प्लस में पहले से डिक्लेयर करते हैं कि ये इंटीजर टाइप का है या फ्लोट या डबल टाइप का, यहाँ पे आपको ऐसा कुछ बताने की जरूरत नहीं. यू हैव जस्ट सेव दोज थिंग्स इन एलिमेंट्स. अगर आप एलिमेंट्स चेक करें या एलिमेंट्स की लेंथ चेक करें, यू कैन सी देयर इज ओनली वन एलिमेंट इनसाइड दिस, राइट. सिमिलरली यू कैन चेक इट बाय इंडेक्स आल्सो. तो एलिमेंट जीरो, इतना सबको समझ में आ रहा है, एवरीवन गेटिंग मी, ठीक है. अब देखो इसमें कुछ कुछ चीजें और भी बदल सकते हैं हम. जैसे मैं क्या चाहता हूं अभी, आई वॉन्ट टू डू वन थिंग, आई वॉन्ट टू क्लिक ऑन दिस पैराग्राफ, दिस फर्स्ट वन, एंड वॉन्ट टू चेंज द टेक्स्ट ऑफ दिस पैराग्राफ. जब मैं क्लिक करूं, हमने फ्रंट एंड में तीन चीजें पढ़ी ना, HTML, CSS एंड JavaScript, और हमने एक चीज देखी थी कि इन तीनों चीजों में क्या है हमारा काम. पहले जब HTML पढ़ रहे थे हम स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, जब हम CSS की बात कर रहे हैं तो पेज को कैसे ब्यूटीफुल बनाना है उसकी बात कर रहे हैं, और थर्ड जब हम JavaScript की बात कर रहे हैं तो हम बात कर रहे हैं इंटरेक्टिविटी की बात कर रहे हैं. तो अब हम इंटरेक्टिविटी पे आ रहे हैं कि जैसे क्लिक करेंगे अगर तो उसके बाद क्या होना चाहिए, दैट इज अबाउट इंटरेक्शन. तो मैं इस फर्स्ट जो लाइन है जो भी मैंने देखो हाईलाइट की है, मैं इसको क्लिक करूंगा तो इसका मैं टेक्स्ट चेंज करना चाहता हूं या कलर चेंज कुछ ऐसा करना चाहता हूं. तो अभी हम नीचे टेस्ट कर रहे हैं, देखिए कैसे कर सकते हैं. तो एलिमेंट जीरो मैंने फाइंड आउट किया है, इस एलिमेंट जीरो को चाहे आप P1 नाम से सेव कर लीजिए. तो P1 जब आप चेक करेंगे हर बार तो आप P1 आपका आ रहा है, देखो स्पेसिफिकली वही वाला आ रहा है एलिमेंट, ठीक है बच्चों. राइट, ये बात सबको समझ में आ रही है, ठीक है. तो अब मैं अगर इसको चेंज करना चाहूँ इसका टेक्स्ट, तो मेरे पास ऑप्शन है जैसे टेक्स्ट कंटेंट, P1 डॉट टेक्स्ट कंटेंट से क्या हुआ, मुझे उसका टेक्स्ट मिल रहा है उस पैराग्राफ का, राइट. तो P1 डॉट टेक्स्ट कंटेंट एक्चुअली एक वेरिएबल है आपके पास. अब P1 एक वेरिएबल है और टेक्स्ट कंटेंट उसका एट्रीब्यूट है कोई जो आपको उसका कंटेंट निकाल के दे रहा है. अगर आप इसको चेंज करना चाहते हो तो क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा अगर आप वेलकम टू द कोर्स ऑफ वेब, अभी फिलहाल छोड़िए, अभी हम क्लिक नहीं कर रहे हैं, क्लिक वाला इवेंट हम बाद में पढ़ेंगे. क्लिक करने के बाद क्या करना है, अभी फिलहाल मैं सिर्फ आपको ये जानना, आपसे ये जानना चाहता हूँ कि अगर इस टेक्स्ट कंटेंट को जो फर्स्ट लाइन लिखी हुई है, इफ आई वांट टू चेंज दैट, मैं यहां पे क्या स्टेटमेंट ऐसी लिखूं कि वो चेंज हो जाए कंटेंट. बताइए, बता सकता है कोई, कैन एनी वन टेल मी क्या करना है, हाँ? नहीं नहीं इतने से तो कर लो ना, P1 डॉट टेक्स्ट कंटेंट, और इसमें डाल दो कुछ और नहीं डाल सकते इसे. जैसे मैं कुछ डालना चाहूँ, वेलकम टू JS, तो चेंज हो गया ना, इतना ही तो किया हमने, क्या किया. इनर HTML से भी हो जाएगा, P1 डॉट इनर टेक्स्ट
या इनर एचटीएमएल ट्राई कर लेते हैं, इनर एचटीएमएल। माइनर डिफरेंसेस हैं इनमें, इनर टेक्स्ट इनर एचटीएमएल, वो जब कुछ एग्जांपल्स करेंगे तो पता चलेंगे, लेकिन अभी के लिए मान के चले हम टेक्स्ट नोट टेक्स्ट कंटेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप इनर टेक्स्ट से भी करना चाहें कर सकते हैं, एचटीएमएल से करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। सबको क्लियर हुआ कैसे हुआ? तो अब हमने जो यहाँ पे कोड किया है एग्जैक्टली इस कोड को वहां लिख सकते हैं हम, ठीक है। अच्छा, अगर मुझे इन तीनों का कंटेंट चेंज करना है तो क्या करना पड़ेगा? लूप तो हमारे पास थी, लूप थी ना हमारे पास, जैसे हमारे पास बाकी में लूप होती है सी या सी प्लस प्लस में, यहाँ पे भी लूप होती है। तो एक वेरिएबल ले लेते हैं i इक्वल टू जीरो, i शुड बी लेस देन, और हमारे पास क्या वेरिएबल का नाम था जिसके अंदर सारे एलिमेंट थे, एलिमेंट्स नाम से था, राइट? ऐसे तो अगर सारे एलिमेंट्स का नाम चेंज करना है, या तो हम इन सब की क्लास को सेम कर दें पहले, या कोई एक और क्लास ले लो और मल्टीपल क्लास में अप्लाई कर सकते हैं आप एक एलिमेंट पे। जैसे देखिए, एक मैं पैरा नाम की क्लास ले रहा हूं, इसमें कुछ करवा नहीं रहे हम, ठीक है। या फॉन्ट दे दीजिए कुछ, थोड़ा सा फॉन्ट फैमिली दे देते हैं, ठीक है, ये दे दिया हमने, और ये वाली क्लास सब पे अप्लाई कर देते हैं। तो कलर भी अलग हो गया और इनका फॉन्ट भी चेंज हो गया। आर यू गेटिंग मी? रिफ्रेश करते हैं, ये देखिए फॉन्ट सबका चेंज हो गया। अब अगर मुझे ये सारे के सारे एलिमेंट चाहिए, एक तरीका तो ये है कि मैं क्लास के नाम से ले रहा हूं पैरा, एक तरीका तो ये है, देखो तीन एलिमेंट इसके अंदर आए हैं। अगर आप एलिमेंट्स डॉट लेंथ चेक करें, विल फाइंड आउट कि तीन एलिमेंट्स आए हैं। एक और भी तरीका है, एक और तरीका कौन सा है, जैसे अभी आपने एलिमेंट्स बाय क्लास नेम लिखा हुआ है तो आप टैग नेम भी लिख सकते हैं, और टैग हमारे पास कौन सा है, कौन सा टैग है अभी जिससे हम एलिमेंट को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं? पी, राइट? अभी वही आएगा, अभी हमारे पास तीन एलिमेंट्स आएंगे। तो आप अभी इस टाइम पे इस पर्टिकुलर सिचुएशन में अगर आप क्लास के नाम से एलिमेंट एक्सट्रैक्ट करें या टैग के नाम से करें, बात एक ही है, राइट? तो अब आप एक लूप चला सकते हैं फॉर आई इक्वल टू जीरो, आई शुड बी लेस देन, और जो भी इनकी लेंथ है वहां तक लूप चलाइए आई प्लस प्लस, और यहीं अंदर हम जो भी काम करना चाहते हैं यहाँ कर सकते हैं। तो एलिमेंट्स हमारे पास हैं, इसमें से अगर हम आयत नोड की बात करें और आयत नोड में टेक्स्ट कंटेंट को चेंज करें, तो सबका कंटेंट चेंज हो जाएगा, ठीक है। वेलकम टू जेएस लिख रहा हूँ सब में, तो देखिए चेंज हुआ। तो यही काम आप कर सकते हैं अपने इस एडिटर से। तो अगर ये लूप चलाएंगे आप तो इससे ये काम हो जाएगा, एलिमेंट अगर सेलेक्ट करने हैं तो यहां सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि देखिए आपने यहां पे कोड लिखा है अगर कंसोल के ऊपर, ये तो थोड़ी देर में गायब हो जाएगा ना, जैसे पेज रिफ्रेश करेंगे तो गायब हो जाएगा। इसीलिए आपको क्या करना है, स्क्रिप्ट्स बनानी इस तरीके से जैसे मैं बना रहा हूं अभी, और यहाँ पे कोड एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। तो एलिमेंट्स आ गए, एलिमेंट्स को आपने टेक्स्ट चेंज कर दिया, तो एक बार आप रिफ्रेश करेंगे अगर ये है, ठीक है, देख रहे हैं आप, लेकिन अभी चेंज नहीं हुआ टेक्स्ट, जो था वही है। कोड देखो यहां पे क्या किया जाए ऐसा कि चेंज हो जाए कोड,
बच्चों को आइडिया दे सकता है कोई क्या किया जाए ऐसा कि कोड इस कोड में ऐसा क्या किया जाए कि उस टेक्स्ट को हम चेंज कर पाए। आप देख रहे हो ना यहाँ पे जो पहले वाला टेक्स्ट था वही है, मैं वेलकम टू जेएस करना चाहता हूँ हर एक लाइन पे, P1, P2, P3 हटा दो। उस वो क्यों हटाए, उससे क्या होगा, वो तो सिर्फ कलर दे रहा है ना, उससे कुछ और थोड़ा ना हो रहा है। स्क्रिप्ट टैग को बॉडी के अंदर दे दें। अच्छा चलो ठीक है, तुम्हारी बात मानते हैं। स्क्रिप्ट टैग को यहां से उठा के, वैसे स्क्रिप्ट टैग जनरली बॉडी के अंदर ही होना चाहिए एंड में, ठीक है, वो इसलिए क्योंकि जब तक एलिमेंट्स लोड नहीं हुए तब तक स्क्रिप्ट कैसे लगेगी, ठीक है। तो ठीक है एक बार इसको रिफ्रेश करते हैं, अभी एग्जीक्यूट हो गया, अपने आप ही एग्जीक्यूट हो गया, ठीक है। क्यों हुआ है, क्योंकि जब बॉडी एग्जीक्यूट हुई एक बार एलिमेंट्स बने उसके बाद उसने सारे एलिमेंट्स उठाए उन सब के कंटेंट को चेंज कर दिया, लेकिन ऐसा नहीं चाहते हम क्या चाहते हैं, मान लीजिए एक बटन बना लीजिए साथ में और देखते रहो, अभी एक बटन बना दिया और बटन की कोई वैल्यू दे देते मे भी या कुछ, सर यहाँ पे चेंज आ गया, ठीक है, या चेंज की जगह, ठीक है चेंज आ गया फिलहाल। जब इस पे क्लिक करें हम इस बटन पे उसके बाद चेंज होना चाहिए, समझ रहे हैं बात को, ठीक है। तो जब मैं इस चेंज पे क्लिक करूं उसके बाद चेंज होना चाहिए, तो क्या करना चाहिए मुझे, तो इन लाइन वाला थोड़ा देख लेते हैं। अभी ऑन क्लिक एक इवेंट इस पे लगाते हैं और ऑन क्लिक करने पे कुछ काम करेंगे हम, मान लीजिए कोई फंक्शन कॉल करेंगे या कुछ भी जो आप करना चाहते हैं वो इसके अंदर सारा कोड लिख भी सकते हैं ऑन क्लिक के अंदर, लेकिन ये डिफिकल्ट हो जाएगा, इसीलिए हम क्या करते हैं इंटरनल CSS बनाते हैं, यानी कि स्क्रिप्ट टैग बनाते हैं और उसके अंदर डालते हैं सारा का सारा। अगर इसके अंदर ये सारा लिख देंगे आप कोड जो नीचे लिखा है स्क्रिप्ट टैग में, तो ये डिफिकल्ट हो जाएगा ना। तीन चीजें और होती हैं, तीन बॉक्सेस होते हैं जावास्क्रिप्ट में, उनमें से एक होता है अलर्ट बॉक्स। तो फिलहाल अभी ये ट्राई करके देखते हैं कि अलर्ट बॉक्स क्या होता है। हेलो जेएस, इसको क्लिक करने से भी ये आएगा मैसेज हेलो जेएस। अलर्ट बॉक्स क्या होता है आपने देखा भी होगा कई बार, तो जैसे चेंज पे क्लिक किया देखिए आ रहा है पॉपअप हेलो जेएस, दिख रहा है सबको, दिख रहा है सबको, ठीक है। तो इसका काम क्या है, सिर्फ अलर्ट करना है कि ऐसा कुछ होने वाला है, इसको आप कैंसिल तो कर नहीं सकते हैं, ये सिर्फ आपको दिखाएगा कि ऐसा कुछ होने वाला है बस, ताकि आप इन्फॉर्म्ड रहें, राइट। इसमें एक और अलर्ट के अलावा और भी होती हैं कुछ चीजें, कंफर्म बॉक्स होता है, एक प्रॉम्प्ट बॉक्स होता है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे अभी। लेकिन एक चीज समझिए, ये अलर्ट एक फंक्शन है अभी जो कुछ काम कर रहा है, राइट। और अलर्ट की जगह अगर आप कोई और फंक्शन पास करें, जैसे चेंज टेक्स्ट वाला एक फंक्शन मैं बनाऊं, तो आप इसको भी कॉल कर सकते हैं। बात समझ रहे हैं क्या हो रहा है, ऑन क्लिक एक इवेंट है जिसपे, प्लीज वेट अ मिनट, हेलो जी मैम, ठीक है मैम, ठीक है, ओके ओके, नो प्रॉब्लम, ठीक है ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, जैसे आप बाकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में फंक्शन बनाते हैं, यहाँ पे भी आपको फंक्शन बनाना है। फंक्शन बनाने का तरीका क्या है, बहुत ही आसान है जावास्क्रिप्ट में। आपको सबसे पहले लिखना है फंक्शन, फिर फंक्शन का नेम, एंड फंक्शन का नेम है चेंज टेक्स्ट, यहाँ पे
और इसके अंदर अगर आप ये सारा कोड लिखें जो मैंने नीचे लिखा हुआ है, देखो इसको उठा रहा हूं मैं यहां से, और इस फंक्शन के अंदर पेस्ट कर दिया। अलर्ट एक फंक्शन था, अलर्ट फंक्शन के बाद क्लिक करते ही हमको एक अलर्ट मैसेज मिला था, और यहाँ पे चेंज टेक्स्ट जो एक बटन है उसपे, एक बटन है उसपे चेंज टेक्स्ट फंक्शन को हमने कॉल किया है, और कॉल करते ही ये लाइन एग्जीक्यूट हो जाएंगी। पहली लाइन होगी डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट्स बाय क्लास नेम, और क्लास नेम क्या है, पैरा, जो कि तीनों एलिमेंट्स पे लगी हुई है। एंड आफ्टर दैट देयर इज अ लूप जो कि कंटेंट को चेंज कर रही है, राइट। आप साथ में यहाँ पे जैसे वेलकम टू जेएस लिखा हुआ है, कुछ और भी कंकेटिनेट कर सकते हैं, आप आई को भी कंकेटिनेट कर सकते हैं। जैसे मैं यहां पे लिख दिया वेलकम टू जेएस लाइन नंबर, और फिर लाइन नंबर आ जाएगा वहां पे। समझ में आ रहा है सबको कि क्या कर रहे हैं हम? बच्चों समझ में आ रहा है आपको? पीछे जो बैठे हुए सब, आप लोगों को समझ में आ रहा है? ठीक है, तो इसको एक बार पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं। अभी देखो कोड से कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, ये हमारा ओरिजिनल पेज है ऐसा, ठीक है। आप जब चेंज पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद अब कुछ इवेंट होगा, तो चेंज पे क्लिक करें। ये चेंज पे क्लिक किया, अब देखो चेंज हो गया पूरा का पूरा। वेलकम टू जेएस लाइन नंबर 0, वेलकम टू जेएस लाइन नंबर 1, और फिर लाइन नंबर 2। तो ये इस कोड के कारण हुआ। तो आपने देखा इनलाइन सीएसएस कैसे लगा रहे हैं, ऑन क्लिक इक्वल टू चेंज टेक्स्ट। आप चाहे तो चेंज टेक्स्ट की जगह जो ये नीचे दो लाइन लिखी हुई है ये पूरी पूरी छाप दो यहाँ पे, ठीक है, या कोड बड़ा होता है तो उस बड़े कोड को लिख दो। बट क्या वो सही है, सही तरीका है क्या? नहीं है ना। देखो कितना डिफिकल्ट हो जाएगा उस कोड को डिबग करना अगर कोई एरर आती है तो। इसीलिए हम जावा के इनलाइन वाले पार्ट पे फोकस नहीं करेंगे बिल्कुल भी। सीएसएस में तो फिर भी थोड़ा बहुत चल जाता है क्योंकि कम कम कोड होता है, बट जावास्क्रिप्ट में हम हमेशा स्क्रिप्ट टैग बनाएंगे। अब एक चीज, अभी जैसे स्क्रिप्ट टैग यहाँ पे है और ये स्क्रिप्ट टैग आप ऊपर भी लिख सकते हैं, जैसे हेड के अंदर आपने स्टाइल लिखा हुआ है तो स्टाइल के बाद भी लिख सकते हैं, स्टाइल से पहले भी लिख सकते हैं वैसे तो, और यहाँ पे डाल दिया मैंने। इसके बाद फिर से एक बार पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं क्या कोई चेंज आता है कि नहीं आता है। चेंज पे क्लिक करने पे इसमें भी चेंज किया हमने, तो फिर से लाइन नंबर्स हमारी चेंज हो गई है, या टेक्स्ट जो था वो चेंज हो गया, राइट। अब कोई मुझे बता सकता है कि हमने दो तरीके देखे अभी, एक स्क्रिप्ट टैग को हमने यहाँ पे हेड के अंदर रखा, ठीक है, और एक नीचे हमने पहले बॉडी के थोड़ा पहले रखा था, तो कौन सा तरीका ज्यादा बेटर है? बॉडी के ऊपर, बॉडी के नीचे। एक्सटर्नल लिंक भी कर सकते हैं वो भी ठीक है, पर अगर मान लो एक्सटर्नल लिंक भी किया, पहले तो दो चीजें देखो, जावास्क्रिप्ट को हमारे पास इंक्लूड कई बार क्या होता है कि जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरीज होती हैं, जैसे जेक्वेरी, सुना है आपने, ठीक है, जेक्वेरी की लाइब्रेरी मिलेगी आपको, ठीक है, तो उसको आप अपने कोड में, जैसे हमने ये अभी स्क्रिप्ट के अंदर लिख दिया सारा का सारा, ऐसे आप किसी और बाहर से फाइल को इंक्लूड भी कर सकते हैं, ठीक है, अगर उसका कोड आपको रन करना है। लेकिन उसमें दो तरीके हैं, एक तरीका है CDN, सुना है आपने, कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, और एक तरीका है उस फाइल को डाउनलोड कर लो। अगर आप jQuery की वेबसाइट पे जाएंगे, ठीक है, और उसमें कहीं डाउनलोड्स में आपको jQuery, ये डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है आपको, डाउनलोड jQuery, तो एक तो डाउनलोड कर सकते हैं आप। डाउनलोड करने से क्या होगा, जैसे
आपने लिखा यहाँ पे, पहले डाउनलोड, एक सेकंड, जैसे आप डाउनलोड करेंगे इसको, ये तो एक फाइल देगा आपको, ये किसी नाम से, वो किसी भी नाम से हो सकती है। तो उसका एक तरीका तो ये है कि आप ऐसे लिखो स्क्रिप्ट और फिर इसमें सोर्स डालो, और मान लीजिए फाइल का नाम है jquery.js। तो एक तो इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। दूसरा क्या, आप कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क का यूज कर सकते हैं, jquery.js जो आपने डाउनलोड किए दैट इज इन योर सिस्टम। कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क का क्या मतलब, वो क्लाउड पे कहीं पड़ी हुई है, ठीक है, वहां का आप लिंक अगर करेंगे तो जब भी आपको जरूरत होगी वो लोड कर लेगा आपके लिए। तो jQuery की अगर हम CDN देखें तो CDN का लिंक मिल जाएगा आपको, आप डायरेक्टली उसको इंक्लूड कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये बहुत सारे लिंक्स दिए हुए हैं, आप इनमें से कोई सा भी यूज कर सकते हैं। जैसे मिनीफाइड यूज करना है तो मिनीफाइड पर क्लिक कीजिए, ठीक है, और यहां से ये कॉपी किया मैंने, ये पूरा टैग आपके पास आ जाएगा। तो स्क्रिप्ट टैग के बाद ये देख सकते हैं आप, तो स्क्रिप्ट src और उसके बाद code.jquery.com आ रहा है, और उसके बाद jQuery की जो फाइल है वो आ रही है। तो दोनों में डिफरेंस समझ में आ रहा है, पहले क्या हो रहा है, एक में आप डाउनलोड कर रहे हैं अपने सिस्टम में, दूसरे में क्या हो रहा है, कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क से ले रहे हैं। तो कोई बता सकता है क्या फायदा है, क्या नुकसान है इन दोनों का? CDN में इंटरनेट चलना चाहिए तभी यूज कर पाएंगे आप। CDN थोड़ा लोड करने में टाइम ले सकता है क्योंकि आप इंटरनेट से लेके आ रहे हैं, दैट डिपेंड्स ऑन द स्पीड ऑफ इंटरनेट, राइट। और जब आपने डाउनलोड किया है दैट विल बी फास्ट बिकॉज दैट इज इन योर सिस्टम, इंटरनेट की तो बात ही नहीं है कोई, तो इसीलिए थोड़ा फास्ट हो सकता है। और बताइए और कोई डिफरेंस? तो आपके हिसाब से कौन सा इस्तेमाल करना चाहिए, CDN इस्तेमाल करना चाहिए या डाउनलोड करना चाहिए? तो CDN तो स्लो भी है, फिर क्यों करना चाहिए? स्पेस बच जाता है कि आपके ड्राइव में, चलो ठीक है। कहीं भी चला सकते हैं, एक तरीका ये हो गया, एक तो मतलब आपका रीजन सही है कि कहीं भी चलाओगे आप, तो आपको सिर्फ, हाँ सिर्फ आपको ये लिंक देना है, आपका काम हो जाएगा। आप उस सिस्टम में स्पेसिफिकली jQuery या जो भी लाइब्रेरीज आप लेंगे उनको डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, दैट इज वन थिंग। सेकंड चीज ये है कि जैसे आप मल्टीपल वेबसाइट को एक्सेस करते हैं, हर एक वेबसाइट हो सकता है jQuery यूज कर रही हो, हर एक ना कर रही हो, लेकिन मान लीजिए आप 100 वेबसाइट एक दिन में एक्सेस करते हैं, उनमें से 30% या 40% jQuery यूज कर रही है। वैसे तो बहुत ज्यादा कर रही होंगी, लेकिन 30-40% मान के चलते हैं कर रही है, और वो हर एक वेबसाइट जो आप एक्सेस कर रहे हैं उसके कोड में CDN यूज हुआ है। बात समझ रहे हो आप क्या हो रहा है? जितनी वेबसाइट आप एक्सेस कर रहे हो हर किसी के कोड में आप CDN को एक्सेस कर रहे हैं सपोज। तो CDN के केस में क्या होगा, अगर एक ही CDN को एक्सेस कर रहे हैं तो आपका ब्राउजर उसको कैश भी कर सकता है, तो उस केस में फास्टर लोडिंग हो जाएगी, जो कि आप स्लो बोल रहे थे वो नहीं होगा फिर अपने सिस्टम से। अगर आप मल्टीपल वेबसाइट को एक्सेस करते हैं, सारे CDN को यूज कर रहे हैं, तो CDN अगर एक बार लोड हो गई आपके ब्राउजर में तो वो सेव रखेगा उसको, ऐसा नहीं करेगा कि आपने वो वेबसाइट छोड़ दी तो फिर वो डिलीट कर देगा, दोबारा एक्सेस करेंगे तो फिर लोड करेगा, ऐसा नहीं होगा। उसने लोड कर ली एक बार तो कैश में सेव रखेगा उसको। आप देख भी सकते हैं, आप जो चीजें एक्सेस करते हैं, कोई जैसे आप ये वाली वेबसाइट एक्सेस कर रहे हैं तो इसके इंस्पेक्ट में कहीं जाके आपको कहीं सोर्स वगैरह दिखेंगे इसमें, जस्ट अ सेकंड, इसमें कहीं होता है, या मे बी यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे देख रहे हैं आप, लेफ्ट साइड में देख रहे हैं बच्चों, ये देखो यहाँ पे इसने सोर्सेस में अगर आप जाएंगे तो ये jQuery
इसने यहाँ पे रखी हुई है कैश करके, तो ये आपके ब्राउजर में आ जाएगी एक्चुअली, ठीक है। जब कोई दूसरी वेबसाइट एक्सेस करेंगे तो आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी। ऐसा नहीं होगा कि इंटरनेट स्लो चल रहा है तो बहुत ज्यादा टाइम लगाएगा लोड होने में, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी आपके ब्राउजर में होंगी वो चीजें। आप देखते हो ना क्रोम फास्ट चलता है, कई बार पेजेस आपके सेव रहते हैं, तो ऐसे यहाँ पे भी है। चलो ठीक है, तो एक पार्ट तो हमने कवर कर लिया, सीडीएन वाला पार्ट। अब दूसरा वाला पार्ट जो हम अभी डिस्कस कर रहे थे कि इसको यहाँ पे रखना चाहिए हेड के अंदर या बॉडी के नीचे रखना चाहिए, इसका क्या रीजन था? जब बहुत सारे बच्चों ने कहा कि बॉडी के अगर ऊपर रखें हम तो फायदा होगा, क्या रीजन था इसका? लोड होने के बाद ऐसे यहाँ पे रखो, बॉडी के बिल्कुल एंड में रखना है, ठीक है। उसका रीजन ये है कि ये देखिए यहाँ पे जो पैराग्राफ्स हमने बनाए हुए हैं, पैराग्राफ्स में क्या हो रहा है कि पहले पैराग्राफ्स बनेंगे, राइट? स्ट्रक्चर ही तो बनता है कोई पेज आपका, जब कोड आया उसके बाद ब्राउजर क्या करेगा, उसको देखेगा ना, अच्छा ये पैराग्राफ है तो इसको पैराग्राफ की तरह दिखाना है, ये बटन है तो इसको बटन की तरह बनाना है, स्ट्रक्चर बनाएगा ना कुछ, राइट? तो स्क्रिप्ट अगर आप पहले ही चला देंगे तो स्क्रिप्ट पहले चलाने का नुकसान क्या होगा, उसको पता ही नहीं कि बटन बनाए कि नहीं बना अब तक, या पैराग्राफ बना ही नहीं है तो लोड ही नहीं हुआ पेज पे, और पहले आपने जावास्क्रिप्ट चला दी तो एरर भी आ सकती है, पेज तो लोड होने दो पहले, ठीक है। ऐसे फंक्शंस भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो पहले पेज को लोड होने दें उसके बाद स्टार्ट करें काम करना, तो जावास्क्रिप्ट पहले ही नहीं चलानी कभी भी जब तक पेज लोड नहीं हुआ, ठीक है। ऐसे जेक्वेरी में डॉक्यूमेंट रेडी इवेंट होता है, एक डॉक्यूमेंट रेडी इवेंट अगर आप देखें जेक्वेरी में होता है, तो ये डॉक्यूमेंट रेडी इवेंट क्या करता है, ये आप इस पेज पे जा सकते हैं जेक्वेरी के, तो ये तभी काम करेगा जब आपका डॉक्यूमेंट पूरा लोड हो जाएगा, ये चेक करता रहता है, अच्छा अभी लोड हुआ पेज की नहीं हुआ। पेज में बहुत सारी चीजें होती है ना, ऐसा तो है नहीं कि आपके पेज में टेक्स्ट इमेज वीडियो सारा कुछ और सारा एक साथ आ गया, कई बार आपने देखा होगा जब इंटरनेट स्लो होता है तो धीरे धीरे करके आता है, तो जैसे जैसे डेटा आता रहेगा वैसे वैसे लोड करता रहेगा, उसमें भी प्रायोरिटी होती है, इमेज पहले आ रही है या टेक्स्ट पहले आ रहा है डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन। कई बार इंटरनेट स्लो होता है तो आपको दिखता है इमेज दिखती नहीं है, बस उस पर कुछ टेक्स्ट लिखा होता है कि दिस काइंड ऑफ इमेज, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट रेडी इवेंट, ये फंक्शन जो ये नीचे बना हुआ है डॉक्यूमेंट रेडी फंक्शन, ये सारे एक ही काम कर रहे हैं। इसमें कुछ एग्जांपल्स भी दिए हुए हैं, अगर आप ट्राई करना चाहें ये तो ट्राई कर सकते हैं, अभी हम ये डिस्कस नहीं कर रहे हैं, बट आप ये देख सकते हैं डॉक्यूमेंट रेडी इवेंट सर्च करना है आपको और आपको ये चीज मिल जाएगी। तो हमने ये चीज भी देख ली कि हमको ये जो कोड है स्क्रिप्ट वाला, इसको जनरली वैसे इस टाइप का कोड जो अभी मैंने लिखा हुआ था, इसको आप यहाँ हेड के अंदर भी रख सकते हैं, क्योंकि इसमें फंक्शन को कॉल कर रहे हैं हम, तो जब बटन पे क्लिक होगा तभी काम होगा आगे, राइट? लेकिन कई बार कोड ऐसा होता है कि खुद ही चलता है, तो जो खुद चलने वाला सेल्फ एग्जीक्यूटिंग जो कोड है उसको रोकना है आपको, तो उसको आप यहाँ बॉडी के नीचे रखेंगे पहले, तो मतलब बॉडी के साथ बिल्कुल यहाँ पे। एक और रीजन है इस कोड को नीचे रखने का, आप ये नहीं चाहते कि पहले जावास्क्रिप्ट का कोड एग्जीक्यूट हो, आप पहले चाहते पेज दिख जाए पहले, इन दैट सेंस कि पहले पेज दिखे तो सही, यूजर को पेज दिखाने में आप ज्यादा इंटरेस्टेड है कि पहले उसमें कुछ भी इंटरेक्शन करने में इंटरेस्टेड है, तो पहले पेज दिखना चाहिए यूजर को, राइट? तो इतना क्लियर हुआ सबको, तो एक तो ये हो गया। अब एक दूसरा पेज बनाते हैं, अभी हमने सम वाला तो काम किया ही नहीं कुछ, एक नई फाइल बनाते हैं, नाम चेंज टेक्स्ट रखते हैं .html और इसका कोड उसमें कॉपी कर देते हैं, क्योंकि सम की जगह हमने चेंज टेक्स्ट पे ही बात कर ली पहले, ठीक है। अब सम की बात इसमें करते हैं, तो सम की बात करने से पहले ये सारा कुछ जो इसमें था वो हटा देते हैं, ये ऑन बटन ऑन क्लिक चेंज टेक्स्ट की जगह एक तो सम पे क्लिक सम या एड नंबर्स ऐसा कुछ फंक्शन बनाते हैं,
और ये जो जावास्क्रिप्ट का बाकी का कोड है इसको मैं रिमूव करूंगा। ठीक है, ये पैराग्राफ्स की जरूरत हमें है नहीं अब, वी विल रिमूव ऑल दोज थिंग्स। लेकिन इससे पहले हम कुछ और चीजें देख लेते हैं। ठीक है, सिर्फ सम का बटन है हमारे पास अब। तो कंसोल में एक चीज तो ये अलर्ट वाली आपने देख ली पहले, बॉक्सेस की बात करेंगे। अलर्ट हेलो वर्ल्ड, तो ये अलर्ट देगा आपको। तीन बॉक्स होते हैं, वन बॉक्स इज दिस अलर्ट, एक बॉक्स होता है कंफर्म बॉक्स। कंफर्म बॉक्स का काम क्या है, जैसे अभी मैंने आपसे डिलीट में बोला था कि आप डिलीट करना चाहते हैं तो वहां पे आप कंफर्म बॉक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। आर यू श्योर, ऐसे पूछेंगे आप यूजर को कंफर्म बॉक्स से, तो वो बोलेगा ओके या कैंसिल। तो अगर आप ओके पे क्लिक करेंगे तो डिलीट कर देगा, कैंसिल पे क्लिक करेंगे तो डिलीट नहीं करेगा। जैसे ओके पे क्लिक किया तो देखो इसने ट्रू रिटर्न किया, कैंसिल पे क्लिक करेंगे तो ये फॉल्स रिटर्न करेगा। बात समझ में आ रही है क्या हो रहा है? तो कंफर्म के पास दो ऑप्शन है, या तो कैंसिल करने का या तो ओके प्रेस करने का। ओके के केस में इट विल बी ट्रू, इन केस ऑफ कैंसिल इट विल बी फॉल्स। तो डिपेंडिंग ऑन दैट वैल्यू जो आपको रिटर्न हो रही है आप यहां पे कुछ प्रिंट कर सकते हैं। जैसे इफ यहां पे आप एक कंफर्म बॉक्स यूजर से पूछ लीजिए, ऐसा कुछ डालेंगे हम, इफ कंफर्म आर यू श्योर। अगर आपको प्रिंट करना है जावास्क्रिप्ट में, देन यू आर गोइंग टू यूज दिस फंक्शन कंसोल डॉट लॉग। तो इफ कंफर्म से ट्रू कब आएगा, जब यूजर ने क्या प्रेस किया होगा, ओके प्रेस किया होगा, राइट? तो आइटम डिलीटेड। ठीक है, ये तो हो गया इफ के केस में। एल्स कंसोल डॉट लॉग, नॉट डिलीटिंग, ऐसा कुछ मैसेज पास कर देते हैं, एंटर करते हैं। ये बोल रहा है कि आर यू श्योर, तो मैं ओके प्रेस कर देता हूं, तो कह रहा है आइटम डिलीटेड। फिर से इसको एग्जीक्यूट करते हैं, इसको कॉपी करके नीचे दोबारा से एग्जीक्यूट करने का तरीका यहां पे ये है फिलहाल। एंटर, आप कैंसिल करते हैं तो कह रहा है नॉट डिलीटिंग। तो बात समझ में आ रही है कि डिलीट करने के लिए क्या इस्तेमाल करना है हमें? आर यू गेटिंग मी? बोलो कुछ, इतना शांत मत रहो, इतना सन्नाटा नहीं होना चाहिए, फिर मुझे लगेगा आपको समझ में नहीं आ रहा है या आप पीछे बैठे बैठे कुछ और काम कर रहे हैं, फिर मैं किसी को रैंडमली उठा के कुछ पूछ लूंगा। प्रोसेस समझ रहे हैं आप क्या होगा? तो इसीलिए यहाँ ध्यान दो और बीच बीच में कुछ पूछते रहो या जवाब देते रहो, नहीं तो फिर मुझे पूछना पड़ेगा आप लोगों से। जितने बच्चे ऑनलाइन बैठे हैं वो भी कुछ पूछ सकते हैं, उनको भी अलाउड है। तो ये समझ में आ रहा है सबको? तो ये दो टाइप के बॉक्सेस हैं। अब तीसरे बॉक्स की बात करते हैं। अलर्ट बॉक्स का मतलब समझ में आ गया क्या कर रहा है? अलर्ट बॉक्स मतलब कुछ कर नहीं रहा है वैसे देखा जाए तो, उसी भी बता रहा है कि ऐसा होने वाला है, तो क्या ही फर्क पड़ता है, आप उसको रोक भी नहीं सकते। ठीक है, कन्फर्म बॉक्स पूछ रहा है आपसे, आपकी इजाजत ले रहा है सर, नहीं करना चाहते हैं, आप कहेंगे हाँ तो कहेगा ठीक है कर देते हैं, आप कहेंगे नहीं मत करो तो कहेगा चलो ठीक है नहीं करते हैं। पर अलर्ट क्या कर रहा है, बोल आपकी जो मर्जी मैं तो करूंगा ही करूंगा। ठीक है, अब आते हैं प्रॉम्प्ट बॉक्स पे, थर्ड वन इज प्रॉम्प्ट बॉक्स। सर आवाज आ रही है मेरी? सर क्या है, यूजर से पूछता है, जैसे ये भी पूछता है बट ये कंफर्म वाली चीज नहीं है। ये क्या है, जैसे एंटर अ वैल्यू, ऐसी वाली चीज है ये, कुछ एंटर करना चाहते हैं, हाँ करना चाहते हैं, तो वो क्या चीज होगी, जैसे आप नेम एंटर करना चाहते हैं मान लीजिए, ठीक है नेम एंटर करना चाहते हैं तो एंटर नेम
एक मैसेज पास कर देते हैं, अगर आपको फ्रंट एंड पे काम करवाना है यूजर से तो ऐसा कर सकते हैं, तो नेम एंटर यहाँ पे कर सकते हैं आप। तो मैं अपना नेम एंटर कर देता हूँ, तो आ गया नेम। ऐसे अगर एंटर वैल्यू करना चाहता हूं तो v1 एक वैल्यू ले लेता हूं, मैंने 12 लिया तो आ गया। ऐसे एक और वैल्यू एंटर करवाना चाहता हूं, एंटर सेकंड वैल्यू, यहां पे 13 डाला तो 13 भी आ गया। अब अगर मैं v1 प्लस v2 करता हूं तो क्या आंसर आना चाहिए? If I add V1 plus V2, what should be the answer? 1, 2, 1, 3, पक्का? या 25? Very good. So V1, V2 आपने add किया, तो you are going to get 1, 2, 1, 3 because these two things are strings. इसका मतलब prompt box से आप जो भी लेंगे, that will be your string. तो आपको इसको convert करना है, किस चीज में? नंबर में, नंबर में कन्वर्ट करना है बिफोर यू वांट टू ऐड दोज वैल्यूज। तो क्या कर सकते हैं, फिर से ट्राई करते हैं। ये v1 है, पहले कुछ और तरीका देखते हैं विदाउट इनपुट लिए हुए। एक नंबर, एक फंक्शन है, इसमें v1 पास किया, अब देखो तैयार है। तो ऐसे v2 के लिए भी करते हैं, तो एक काम करते हैं, नंबर अगर v2 पास करें इसके अंदर तो अब सही है। देखो तो ये आप ऑल, ये कोई नई चीज नहीं है आपके लिए, फंक्शन का नाम थोड़ा अलग हो सकता है बल्कि आसान है। अगर आप सी में होते तो आपको ये तो टाइप कास्ट करना पड़ता इंटीजर के थ्रू या फ्लोट के या डबल के थ्रू, डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन कि आप किस टाइप की वैल्यू इनपुट ले रहे हैं। बट हियर इन दिस केस जस्ट नंबर लिखा और काम हो गया, ठीक है। और स्ट्रिंग तो लिखने की जरूरत नहीं बिकॉज इट्स ऑलरेडी स्ट्रिंग, जो आप इनपुट लेंगे दैट इज बाय डिफॉल्ट स्ट्रिंग, सो यू हैव टू कन्वर्ट इट इनटू नंबर। तो अब मैं इसको और प्रोग्राम को सही करना चाहता हूं, तो सही करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? तो जब मैं प्रॉम्प्ट ले रहा हूं उसी टाइम पे नंबर में कन्वर्ट कर दो तो सही रहेगा, जैसे पाइथन में भी करते हैं। पाइथन पढ़ी आप लोगों ने? जिन लोगों ने पढ़ी उनको पता होगा कि हम इंट एक फंक्शन लेते हैं और रैप कर देते हैं इस चीज को, जिससे भी इनपुट ले रहे होते हैं, ठीक है, क्योंकि वहां पे इनपुट एक फंक्शन होता है जिससे इनपुट लेते हैं, जैसे यहाँ पे प्रॉम्प्ट फंक्शन है और वो भी बाय डिफॉल्ट स्ट्रिंग रिटर्न करता है, देन वी हैव टू पास दैट इनसाइड इंट फंक्शन, राइट, और उससे वो टाइप कास्ट हो जाता है। तो अब ऐसा करते हैं, देखो ये कंसोल एक बहुत काम की चीज है, काम की चीज, एक एक लाइन एग्जीक्यूट कराओ, देखो एरर तो नहीं आ रही है, और फिर फाइल के अंदर उसको कॉपी पेस्ट कर दो। तो मैं अब यहां से कॉपी कर लेता हूं अपनी फाइल के अंदर। तो एड नंबर करना है जब, तो एक तो मैं यहां पे प्रॉम्प्ट एंटर वैल्यू कर रहा हूं, ऐसी मैं दूसरी वैल्यू के लिए एग्जैक्टली वहीं से कॉपी कर देता हूं, ये एंटर सेकंड वैल्यू, और उसके बाद एक वेरिएबल ले लेता हूं सम, जो कि v1 प्लस v2 कर रहा है, और फिर आपको कंसोल डॉट लॉग सम ऑफ टू वैल्यूज इज, और यहां पे आपको कंकेटनेट करने के लिए प्लस का इस्तेमाल करना है एंड वेरिएबल लिखना है। फिर एक सेकेंड लिखता हूँ, हेलो हेलो, गुड मॉर्निंग सर, लिस्ट बना रखी है मैंने काफी, प्रोग्राम में भेज दूंगा अभी क्लास में, ठीक है मैं भेजता हूँ। सिर्फ एक बच्चे का है, ओके, पहले हुआ था मेरे ख्याल से, दोबारा लेना है प्रैक्टिकल लिया तो था नहीं, अच्छा मैं देख लेता एक बार, ठीक है ओके ओके, चलो ठीक है सर। ठीक है, तो अब देखो क्या है, यहाँ पे जहां पे आप प्रॉम्प्ट कर रहे हैं यूजर को वहीं पे आप नंबर पास कर दीजिए, ऐसे नंबर, और इस पूरे को इस नंबर के अंदर बंद कर दीजिए, ऐसे सेकंड वाला
क्योंकि आपको पता है दिस इज गोइंग टू बी अ नंबर, इसको भी ऐसे कर दिया आपने, ठीक है, कोड दिख गया सबको। अब वापस जाते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं। अच्छा ठीक है, तो अब सम पे जब क्लिक करेंगे तब ये फंक्शन होना है सारा। आप एक और काम भी कर सकते हैं, जैसे हम पहले कर चुके हैं पीएचपी में, क्या था हमने फॉर्म में डाली वैल्यू और वहां से पिक की, एक तो वो भी कर सकते हैं आप। इनपुट बनाइए, वहां से वैल्यू उठाइए और फिर उसका सम कर लीजिए, एक तरीका तो वो है। दूसरा क्या है, मैं सम पे क्लिक कर रहा हूँ, देखो क्लिक किया, वो कह रहा है एंटर अ वैल्यू, तो मैं फिर से वही 12 एंटर करता हूँ, एंटर सेकंड वैल्यू, 13 एंटर करता हूँ और सम ऑफ टू वैल्यूज 25 ही नीचे आ गया, ठीक है, सही है ये, कोई डाउट किसी को इतने में, सही चल रहा है सब कुछ ना, गुड। तो हमने क्या क्या चीजें सीख ली यूजिंग जावास्क्रिप्ट, हाउ टू सम टू वैल्यूज, हाउ टू चेंज टेक्स्ट, राइट। एक और प्रोग्राम बनाते हैं, क्या बहुत सारी चीजें कर सकते हो, बट अभी के लिए हम फिलहाल ये कर लेते हैं। मैं इस सेकंड वाले को पूरा कॉपी कर लेता हूं और जो चेंजेस होंगे वो कर लेंगे फिर उसके बाद। तो मेरे पास दो पैराग्राफ है, फर्स्ट पैराग्राफ इज पैरा वन, सेकंड पैराग्राफ इज पैरा टू, और ये चेंज टेक्स्ट की जगह स्वैप टेक्स्ट। समझ रहे हो क्या करने वाला है, हम इन दो पैराग्राफ के अंदर जो भी टेक्स्ट है उसको स्वैप करना चाहते हैं एक दूसरे से, ठीक है। स्वैप का एक बटन बना रखा है हमने और ये P3 भी हटा देते हैं यहां से। अगर ये पैरा की जरूरत है आपको तो रहने दीजिए, अगर नहीं है आप एक्चुअली ये उठा के ना इनमें भी डाल सकते हैं, ऑन फैमिली यहाँ डाल दीजिए, यहाँ डाल दीजिए, और ये पैरा वाला जो पूरी क्लास है ये हटा दीजिए यहाँ से, अब यहाँ हमें जरूरत नहीं है। अभी तक का कोड समझ में आया सबको, ठीक है, ये कोड सबको समझ में आया क्या हो रहा है। तो स्वैप टेक्स्ट वाला प्रोग्राम रन करते हैं एक बार, स्वैप टेक्स्ट, फाइल का नाम थोड़ा गलत हो गया, टी कैपिटल है, फिर पैरा वन पैरा टू, जब चेंज पे क्लिक करेंगे तो क्या होना चाहिए, अभी क्या बता रहा है वो, स्वैप टेक्स्ट इज नॉट डिफाइंड, तो अभी क्या कह रहा है वो, ये स्वैप टेक्स्ट जो हमने फंक्शन बनाया ये हमारे पास नहीं था, तो यहाँ पे हम एक फिलहाल एक मैसेज पास कर देते हैं यूजर के लिए, गोइंग टू चेंज और स्वैप टेक्स्ट, एक बार करें रिफ्रेश, चेंज पे क्लिक करेंगे तो देखो मैसेज भी आ गया नीचे, गोइंग टू स्वैप टेक्स्ट, करने वाला है अभी हुआ नहीं है। तो कोई बता सकता है मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे इसके लिए, अगर स्वैप करना है तो क्या करना पड़ेगा, कोड में बताओ, इतना मतलब आपने सीख लिया कि इस कोड को आप इसको ठीक कर पाओ, ठीक तो क्या करना है, गलत नहीं है, लेकिन जो भी चीज हमको चाहिए वो आप कर पाओ यहाँ पे, वो बताइए आप, कौन बताएगा, मुझे नाम लेना पड़ेगा आप लोगों का तब बताएंगे आप। अंशिका बताइए, फोन ऑन साइलेंट रखो यार,
Ansik, are you there? जो नहीं है उसको रिमूव कर सकता हूँ मैं, ठीक है, जिसका मैं नाम लूंगा और यहाँ पे नहीं है अगर, तो मीटिंग से रिमूव कर देते हैं आपको। गौरव त्रिवेदी कहाँ पे हैं? ठीक है, बताओ। स्वैप करना है टेक्स्ट, ठीक है, क्वेश्चन तो क्लियर है, तो प्रोग्रामिंग कैसे करें उसकी? अब ऋषभ डिमरी, ऋषभ डिमरी, यस सर, जोर से बोलो, यस सर, ऋषभ, यस सर, हेलो, आवाज कम आने लगती है आप लोगों की, बता सकते हैं आप क्या करना पड़ेगा हमें? सर एक तीसरे वेरिएबल में दूसरे वेरिएबल की वैल्यू स्टोर करके स्वैप करेंगे। ममता आप बताएंगे? ठीक है, टाइम वेरिएबल में क्या डालेंगे? पैरा वन और पैरा टू है, उस क्लास से एलिमेंट एक्सट्रैक्ट करके आप कह रहे हो कि उसको टेम्प वेरिएबल, जैसे मैंने टेम्प ले लिया, चलो ठीक है, रुको, टेम्प वेरिएबल ले लिया मैंने, डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाय क्लास नेम, यही कह रहे हैं आप? यस सर। क्लास नेम क्या होगा? P1? यस सर। ठीक है, फिर आगे सर, फिर P2 में टेम्प डाल देंगे। बोलो, आप बोलो। P2 में टेम्प डाल देंगे या टेक्स्ट कंटेंट कर लेते हैं, ठीक है, यानी कि हमारे पास टेक्स्ट 1 आ गया। बताओ दूसरा P2 का भी ले लें ऐसे ही? यस सर। चलो ठीक है, ट्राई करते हैं, ये भी टेस्ट 2 कर देते हैं। अब बताइए, एक टेम्पररी वेरिएबल ले लें, उसमें क्या रखें? सर उसमें किसी एक को रख लेंगे। टेम्पररी में टेस्ट 1 आप कह रहे हो, ठीक है, तो टेम्प ले लिया मैंने और टेस्ट 1 डाल दिया, आगे क्या करूं? फिर टेस्ट 2 में टेस्ट 1? यस सर। टेस्ट 1 में टेस्ट 2? टेस्ट 2 में टेस्ट 1? टेस्ट 1 में टेस्ट 2, आगे टेस्ट 2 में टेस्ट 1 हो जाएगा इतने से? यस सर। उम्मीद पूरी है आप लोगों को ऐसे में? तो रन करके तो बेटा सब पता चल जाता है, उससे पहले भी पता होना चाहिए कुछ, रन करके तो कुछ भी पता चल जाएगा, फिर यहाँ देख के बताओ ना। असली चीज कोडिंग थोड़ी है, असली चीज तो ये सोचना है कि ये चल जाएगा कि जो अभी लिखा आपने कुछ भी, अभी तो उठा के कुछ भी लिख दिया हमने जो मन में आया, ठीक है, अब वो सही है कि गलत है वो समझने के लिए कोड रन कराना तो चलो ठीक है, ऑप्शन है ही हमारे पास, बट उसके अलावा क्या तरीका है ये देख के समझ के, है ना, ये ऑलरेडी आप यूज कर चुके हैं, देखो ये सारे ऐसी कोई चीज है इसमें जो यूज नहीं की पहले? कुछ नया है क्या यहाँ पे? कुछ भी तो नहीं है, कंटेंट निकालना आपने सीख लिया था पहले, जब हमने चेंज टेक्स्ट की बात की तो आपने टेक्स्ट कैसे फाइंड आउट एक्सट्रैक्ट करना एक एलिमेंट से वो निकाल लिया था। रन करना ही ऑप्शन है, मतलब उससे ऊपर उठो यार कुछ, अब रन करने से ऊपर उठो, एक एक लाइन देखो ना कि मतलब क्या दिक्कत है इसमें, समझने में क्या दिक्कत है, फर्स्ट ईयर की भी आप है नहीं अभी,
थर्ड ईयर में है ना, कितनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ चुके हो अभी तक? सी पढ़ चुके हो, सी प्लस प्लस पढ़ चुके हो, जावा पढ़ चुके हो, जावा पढ़ चुके हो, पाइथन पढ़ चुके हो, कहीं खुद से पाइथन पढ़ चुके हो, अब क्या चाहिए तुम्हें? जब इतनी सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ी तो लॉजिक की बात है ना, लॉजिक से आपको क्या लग रहा है ये 100% काम करेगा? लॉजिक इज फाइन। देखो एक प्रोग्रामिंग की कंस्ट्रक्ट में फंस सकते हो वो मैं मानता हूँ, क्योंकि हो सकता है आपको उसको सिंटैक्स का आइडिया ढंग से ना हो, लेकिन लॉजिक तो प्रॉपर होना ही चाहिए ना। तो इसका लॉजिक आपको सही लग रहा है पक्का? तो चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है? तो आपने टेस्ट वन लिया जिसमें आपने टेस्ट कंटेंट डाला पैराग्राफ वन का उठा के, फिर टेस्ट टू लिया जिसमें आपने पैराग्राफ टू का कंटेंट उठा के डाला, और टेम्प ले लिया जिसमें टेक्स्ट वन डाला, टेक्स्ट वन लिया उसमें टेक्स्ट टू डाला, और फिर यही जो आप शायद से जब शुरुआत में आए होंगे आपने तो बोला पढ़ा होगा कि पैराग्राफ सॉरी वेरिएबल्स को कैसे स्वैप करना है, तो ऐसे ही किया होगा, ठीक है? बताओ आप। टेम्प में टेक्स्ट वन डाला, टेक्स्ट वन में टेक्स्ट टू डाला, टेक्स्ट टू में टेम्प डाला, स्वैप कहाँ पे नहीं किया फिर? स्वैप तो हो गया। अच्छा P1 और P2 में असाइन नहीं किया ये कह रहे हैं ये, तो एक बार चेक करते हैं पहले कि प्रोग्राम काम करता भी कि नहीं करता है। तो इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, चेंज पे क्लिक किया कुछ नहीं हुआ देखो, ठीक है सर? तो अब C वाला कोड नहीं है एक्चुअली, ये जावास्क्रिप्ट वाला, तो एलिमेंट पे भी हमें उस चीज को डालना पड़ेगा। तो ऐसा करते हैं, तो एक काम कीजिए। हेलो सर। देखो दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं कोड को, थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। P1 में एलिमेंट P1 ले लेते हैं और P2 में एलिमेंट P2 ले लेते हैं। अब हमारे पास एलिमेंट तो आ गए ना, एलिमेंट आ गए। अब हमारा काम है कि एक टेम्प वेरिएबल लेना, जैसे कि आप पहले ले चुके हैं P1 का जो भी टेक्स्ट कंटेंट है, P1 का जो भी टेक्स्ट कंटेंट है वो कहाँ डाल रहे हो आप? टेम्प में। लेकिन P1 के टेक्स्ट कंटेंट में भी कुछ डालना पड़ेगा, वो डालेंगे हम P2 का टेक्स्ट कंटेंट। P1 में तो डाल दिया, सॉरी उल्टा हो गया, सही है सही है। और P2 के टेक्स्ट कंटेंट में क्या डालना है? टेम्प, इसीलिए तो बनाया था उसको पहले। हटाओ नीचे वाला सारा, तो इन चीजों का भी ध्यान रखना है। रिफ्रेश करें एक बार फिर से। अच्छा अभी भी गड़बड़ है कुछ, अब क्या गड़बड़ हो गई ये चेक करना है। तो चेक करने के लिए P1 लिया आपने, क्लास नेम, अच्छा ठीक है। कोई बता सकता है क्या गड़बड़ है? मुझे तो दिख गई, अब आपको दिखनी चाहिए वो। एक्सक्यूज मी सर, बिना रन करके बताओ यार, बिना रन किए बताओ। लो मैं आपको रन करके दिखा देता हूँ, चलो उसके बाद बताएंगे आप, ठीक है? वहीं से लाइन कॉपी कर रहा हूँ, डायरेक्टली देख लो। P1 और P1 डॉट टेक्स्ट कंटेंट, ठीक है ये देख लीजिए। इसको भी रन करा रहा हूँ, वैसे ही अनडिफाइंड आ रहा है। क्यों आ रहा है अनडिफाइंड? आसान है, आपको सामने आंसर दिख रहा है। क्या दिक्कत हो रही है? बोलो बोलो, खुल के बोलो, कोई दिक्कत नहीं है, घबराने की कोई बात नहीं है। क्यों? अरे वो तो है, वो तो दिख रहा है, क्यों है अनडिफाइंड? P1 डॉट वैल्यू करोगे तो क्या होगा उससे? उससे कुछ नहीं होगा एक्चुअली, दिक्कत उससे ऊपर शुरू हो गई ना, वो आप ध्यान नहीं दे रहे अभी भी। फिर से ध्यान दो, ऊपर से देखो, यहीं पे दो लाइन में ही सारा पता चल जाएगा आपको। अरे ये पहले किया था मैंने,
जब तीन पैराग्राफ का टेक्स्ट चेंज किया था तब किया था, जब लूप चलाई थी। यहां से उम्मीद लग रही मुझे, फिर से बोलो। फंक्शन बनाएंगे, फंक्शन बनाएंगे नहीं, कुछ और है। फिर से देखो, अपने दिमाग के घोड़े फिर से दौड़ाओ। कोड यहीं पे दिख जाएगा, यहाँ कोड में जितना दिखा उससे अच्छा यहाँ पे दिख रहा है। जो अभी दो लाइन रन करवा चुका हूँ ना, इसमें आंसर छुपा हुआ है। हेलो, खुद अपना दिमाग इतना जो टैग नेम क्यों, क्लास नेम भी तो है P1, उसमें क्लास भी है, वो चाहे तो आप कोड में देख सकते हैं। देखो क्लास P1, अब बताओ। बहुत ही बेसिक आंसर है इसका, मेरे बताने से पहले आपको बताना चाहिए, नहीं तो आपको दुख होगा कि आप क्यों नहीं बता पाए। तो आपको दुख ना हो इसलिए मैं आपको मौका दे रहा हूं। आसान प्रॉब्लम यही तो होता है, जब कोई दूसरा बताता है दुख होता है, जैसे पजल्स होती है ना, तब बाद में लगता है यार, तब इंसान बैक ट्रैक करता है कि मैंने क्यों नहीं सोचा होगा ऐसा। इसमें भी ऐसे ही कुछ है, बता दो। क्लास नेम वेरिएबल नेम सेम है, कहा नहीं है वेरिएबल P1? वेयर से कुछ नहीं होगा, हमने कभी अभी तक जितनी ये दो घंटे की क्लास हो गई वेयर का इस्तेमाल किया मैंने नहीं किया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बहुत ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता है उससे। ये अपने आप में वेरिएबल है पहले से, पाइथन में कहीं लिखते हो वेयर वगैरह कुछ भी नहीं, ऐसे यहाँ पे भी चल रहा है, उसकी चिंता मत कीजिए आप। इक्वल्स टू कहाँ पे, इक्वल्स तो क्यों करना है, इक्वल टू अभी तो जो है उसमें वही नहीं दिखा रहा है, क्योंकि इसके अंदर कुछ है। अभी क्या बोल रहा है वो, कि इसके अंदर कुछ नहीं है ऐसा बोल रहा है ना, जबकि है आपके हिसाब से, तो मानते हो इस बात को, बताओ। आप बताइए, कुछ बोल रही थी आप, क्लास के नाम से वेरिएबल का नाम हो सकता है। हाँ और कुछ बोलो, लगता है मुझे बताना पड़ेगा आप, अभी भी नहीं बताऊं। अच्छा एक चीज देखो, जब हमने फर्स्ट लाइन रन की तो जो आउटपुट आया वो क्या है, क्या है वो आउटपुट का टाइप क्या है, एरे है ना, तो एरे को ऐसे चला देंगे आप, एरे पे ऐसे लगा दोगे आप डॉट टेक्स्ट कंटेंट। लूप की जरूरत नहीं क्योंकि एक एलिमेंट है हमारे पास फिलहाल, बट आपको उसको इंडेक्स तो देना पड़ेगा ना, किस इंडेक्स की बात हो रही है, क्योंकि वो क्लास वाला एक ही एलिमेंट है, तो यू कैन ऑलवेज प्रोवाइड 0 इन द इंडेक्स, दैट्स इट। तो अब वापस आ जाओ, अब हो गया सारा काम, तो P1 डॉट टेक्स्ट कंटेंट नहीं, P1 0 डॉट टेक्स्ट कंटेंट, सिमिलरली यहां पे 0, क्योंकि ये एलिमेंट अभी देख लो सही है कि नहीं है, अभी सही की गड़बड़ है, सही है अभी गलत है, हाँ चलो एक बार रन करते हैं अब, ठीक है, ज्यादा समय ना लेते हुए, अब देखो अब सही है ना, देखो हुआ तो, अब तो स्वैप भी कर रहा है ये, देखो देखो चेंज हो रहा है ना बार बार, ठीक है। कुछ और तरीके से भी कर सकते हैं क्या, सारा हटा देता हूँ यहाँ से, देखो जब ऊपर मैं एलिमेंट ले रहा हूँ वहीं पे 0 लगा दूँ क्या, चल जाना चाहिए, कहाँ अलाउ कर सकते हैं, अच्छा ठीक है, तो आप ज्वाइन नहीं हो पा रही दोबारा से, ठीक है लीजिए, कौन मैसेज कर रहा है,
to use where for defining. Good Asutosh. Abhishek, where की जरूरत नहीं थी, मैंने आपको मैसेज आप पढ़ा. ठीक है, तो अब हमने यहाँ पे जब एलिमेंट एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं उसी टाइम हमने जीरोथ एलिमेंट एक्सट्रैक्ट कर लिया, तो इसको फिर से रन कराते हैं. अब देखो अभी भी सही है, तो ये ज्यादा सही तरीका है मेरे ख्याल से कि जब एक्सट्रैक्ट करें उसी टाइम पे उसके साथ इंडेक्स पास कर दें. तो बस इस तरीके से आप ये सारी चीजें कर लेंगे. तो सही है ये सब कुछ, आया समझ में? तो जावास्क्रिप्ट वैसे सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग है जो भी वेब में है, जो भी चीजें, और जावास्क्रिप्ट वास्ट भी बहुत ज्यादा है. आज की डेट पे आप जानते हैं जावास्क्रिप्ट से सब काम हो जा रहा है, फ्रंट एंड भी बैक एंड भी सब कुछ हो जा रहा है. तो अगर कोई पूछे आज की डेट में सिर्फ एक चीज है कोई जो सीखनी, तो जावास्क्रिप्ट है वो, क्योंकि जावास्क्रिप्ट का बहुत ही ज्यादा स्कोप है आगे. आप चाहे इसे फ्रंट एंड करना चाहे फ्रंट एंड करो, बैक एंड करना चाहे बैक एंड करो, गेम्स बनाना चाहो छोटे मोटे गेम्स बनाओ. दिखाया था मैंने एक दिन आपको रन करके कोई गेम, रिएक्शन गेम आपको दिखाया था? ओके ठीक है, कोई नहीं. तो आप बहुत सारी चीजें बना सकते हैं इससे. ठीक है, तो अभी आप ये सारी चीजें ट्राई कर लीजिए. मैं एक काम करता हूं, इन सब चीजों को पुश कर देता हूं. ये कोड मैंने पुश कर दिया है, ठीक है, आप गिटहब पे जाके देख लीजिएगा. तो अभी फिलहाल ये कोड ट्राई कीजिए सब, और कुछ कुछ और चीजें बताता हूँ वो करो आप, ठीक है, लेकिन पहले प्रैक्टिस के लिए ये कर लीजिए. किसी को कोई क्वेरी है तो पूछ लीजिए.